मैं उठ लिया हूँ, 7 बज गए हैं। आज मैं लेट उठा, मैं उठा तो 6:15 बजे था, पर गुदड़िया में पड़ा रहा। ये जान की है दिल्ली तैयारी, क्योंकि गाड़ी के टायर चेंज करवाने हैं। गलवा तो आलो होएगी, पर ये 15 के हैं तो देखेंगे। 13 के ठीक लगेंगे, 13 के ना तो 12 के गलवा लेंगे। एवरेज गणी थोड़ा है गाड़ी, 11-12 की एवरेज दे हुए हैं, तो ऐसा कराएंगे कि भाई एवरेज भी ठीक ले रहा है और लुक में भी सुथरी लग गया। मम्मी उठ ली है, अर्शी का ही बस होने लग रही है। बाकी या कह ठीक मैं भी चल लूँगी, जैसे मैं लेकर जाऊँगा तो फिर वो है कि कितना मेकअप करेगी। पहले तो घर का काम करेगी, फिर नहाओगी, 1 घंटा में फिर मेकअप करेगी। इतना टाइम है कोई ना, फिर दिल्ली में ट्रैफिक हो जाएगा। फिर आए पाछे बहु इतने भी कुछ काम है अपने खेत खात में, घर में काम है, तो जितना जल्दी जावांगे उतना जल्दी आवांगे। तो आपने दिखाता हूँ मैं, ये बैग पे नहा धो लूँ, तैयार हो लूँ, फिर चल रहा। चलन की होगी है तैयारी, या उठ गई है, उठती है 4 बिस्कुट लग गई है। चिड़िया घर की रही है। हाँ क्या है चिड़िया घर में? मैं उड़े रह लूंगी। हाँ रह लेगी, दूध के कित रह लेगी, अपने घर में तो रह ले, चिड़िया घर तो दूर की बात है। तने गंजी कर देंगे टैट में मार मार चोंच, यदि चिड़िया घर में रहेगी। काम है बहुत इतना है, बात शर्मने भी है। ठीक है बोलो, उधर आ गई। ओके बाय, ठीक है चलते हैं। गाड़ी का कवर टार लियो हूँ। ये बढ़ाओगे फिर पूरा सुनो, वो गेरना भी तो है, गेरा तो सही ना, मन काल का कोई ना, जल्दी आ जाओ। ठीक है, मैं गाड़ी का कवर तार लियो, कपड़ा मार लियो, फिर चालन की कर लियो तैयारी। बवित आ गया है, बैठा लिया है, चले दिल्ली। क्या रच का होगा बवित? पहला तय ब्याह का कार्ड देखाना है। अच्छा हाँ, फिर आगे गाड़ी थी चलना एक बार। ठीक है, तो जाला है। तो गाइस अब हम दिल्ली नंगली आ चुके हैं, बस थोड़ा सा वो रह रहा है जाना। और हमने तो आज एतवार था, इस वजह से थोड़ी कम भीड़ मिली हमने, वरना इधर है केले ले किसी घर है छोरा। दिल्ली में एंट्री होगी थी घनी बार पहले, ऊपर के चलन लग रही है मेट्रो। ठीक है पहुंच जाएंगे। पहला एक और की कार्ड देना था, मैं दिल्ली आऊँ था, भवित ने कह दी थी, मैंने बता दी थी भवित मका मैं दिल्ली जाऊँ हूँ, मैंने काम है क्या मैं। फिर बोले जी आप जाओ, तो मैंने भी बता दो, मैं भी चाल पड़ूंगा। मैं कहा ठीक है, तो एट ए टाइम ठा लिया मैं भी ने। ये तो केला ही क्या था, सेब लेकर आवे है, ये क्या देखा है। मेरी ससुराल के दाना कट्टे है, बैठा के लाऊं, देखते जाते सही है, गाड़ी में बैठा लाऊंगा, राजी होकर आऊंगी, बुझ जाऊंगा पवित्र में। आवे है सेब खाता है, बेरी यो आ गया। दो बिहारी देखते जाते, मैं व्लॉग बनाऊं था ना, दो बिहारी देखते जाते। मैं बोल रहा हूँ हमारे दाना कट्टे बैठा ले चलूंगा, गाड़ी में चालू। क्या सारे खड़ा करके दे रहे टच करके 13 इंची में जितने भी। लाओ वो भी लाओ। ये भाई यार ये लगा के देखा ना एक बार, देख ला। हाँ किसा कलर सीट वाला जड़े आते हैं आगे तक।
हेलो ये वाले मैंने बढ़िया लगे थे गाड़ी में ज़्यादातर। ये लोए और डलवा कर देखा हमने इसमें, बट इसका टायर है जो वो थोड़ा कम में रह गया, तो कैरी पे ये देखे हैं हमने ज़्यादा है भाई, ये बढ़िया है थोड़े। तो देखो अब क्या करना था हमने। तो गाइस फाइनल कर दिया हमने ये एलॉय और ये टायर है डलवाना है गाड़ी में। तो गाड़ी ने साइड में लगाएंगे भाई अरब, और ड्राइवर भी साइड बैठ रहा है गाड़ी में, तो उस साइड लगाएंगे अब अपनी गाड़ी ने। ये आ गई अपनी गाड़ी यहाँ पे, अब यहाँ पे घुमा कर लगा देंगे। देख लो गाइस कैसा लुक आवा अपने कार का पीछे था। यहाँ पर लोहे वगैरह तो बहुत सारे हैं, बट हमारा इतना ठीक है, हमने टायर बढ़िया लेने हैं। और देखो अब कैसे दिखाओगे अपनी कार की। तो गाइस ये हमारे चारों टायर होता है। अलॉय में तो ये पुराने टायर निकाल दिए हैं और अब दूसरे वाले टायर चढ़ा हुए हैं अलॉय में। अब अलॉय चढ़ने के बाद आपने फाइनल लुक दिखावा है हमारी कार की क्या रहेगी। तो गाइस ये अब हम निकला हाँ, पैसे वगैरह हमने कर दिया है काम यहाँ का, तो निकला हाँ अब हम। चलो मैं तो बाय बाय कह दिया। हाँ लास्ट टाइम राइड ली थी आज इनकी, तो मैं खोंगाई की लोकेशन डाल देता हूँ फ़ोन में और स्टार्ट कर देता हूँ। Northeast. यो तो न कहा था पर राइट लकड़ ले मोड़ू ना, चलो बैकवर्ड। यो तो सीधे की क्या था, रुको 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 रुको, बैक में चलना आप ये ना, उल्टे चलना। हाँ उल्टा उल्टा उल्टा, किसा कितना मोड़ लो, ले लो चल। देख यो गूगल मैप भी है ना, हमने दुखी करेगा। In 200 meters. तो गाइस ट्रैफिक ने खा लिया हम तक, और हर 50 मीटर पर चलती है लाइटर दुखी करती है। देख ले शकल किसी हो रही है, बहुत बुंदी हो रही है। लाइट ने दुखी कर दी है। अब हम अपने 2-4 गाने सुने थे, मेरा और जुकाम करड़ा, फिर भी ऐसी चला रहा छोरा। मैं हीटर चलाने की कहूँ था, पर आपने चलाया कौन है। कोई ना गाइस, गाड़ी तो आए थे जब उस टाइम अभी फिर गाड़ी से चला ना, क्यों उनका फेर बैठक करना थोड़ी है। अच्छा उड़े हाँ ककरोलिया का। ठीक है गाइस, अब मजे लो, सफर का हम थोड़े दुखी हो लिया। हाँ मिलते हैं आगे आपसे, फ्यूल डलवा वहाँ
गाड़ी में एक डंडा रह गया था, अब फ्यूल खाली। अब थोड़ी हवा भी करवा लेंगे यार। सामने 720 का हो गया है, कर दे भाई बंद अब। चलो पहले में है ना, हाँ ठीक है। तो गाइस अपनी गाड़ी में हवा करवावा। हाँ एक बार चेक ले लो आगे ना, हवा फुल हमारी गाड़ी में। चलन दो डाट लो। चलो 700 रुपया आएंगे, आराम आराम तो आएंगे। आज फिर मित्र रुक गए, उससे एक पुराना सा ट्रक आड़े फास्ट फूड का, भूख लग रही है, तड़के के भूखे मारा। दोनों जने चाचा आए। जब आया था एक बार गाड़ी के एक लेफ्ट फ्रंट का जो लेफ्ट टायर है उसमें आवाज़ आ थी क्यों की, उन्हें दिखाना मिस्त्री को। चमटा कुछ देखेगा मिस्त्री, उसके बाद में फिर अलाइनमेंट और व्हील बैलेंसिंग करवाऊंगा, फिर गाड़ी में दबाऊंगा। गाड़ी तो बेरिए दबा लूँगा और टिकट दबाऊँगा। चलो ठीक है, एक बार दिखा लूँगा। ये बार गाड़ी का करवा अलाइनमेंट। यो भाई 800 है भाई, पहली बार करवावा, देखा क्या चक्कर रहेगा। ये चेक कर दे कंप्यूटर में भाई। चौरासी 34 अच्छा ऊपर सेंसर लग रहे हैं, ये बत्ती दिखने लग रही। किस होता है सिस्टम हो है यो भी। ये बस सेटलमेंट नहीं हुई है गाड़ी की, टाइम लग जाएगा थोड़ा और। 2 बार टेस्टिंग कर ली, बाकी भी एक बार टायर चेंज करके और देखेंगे किस आग के रहोगा। फिर रह जाएगा अपना दवाने का काम, गाड़ी दवा के लेकर आएंगे। देरी है, बार तो पानी मरवा दूंगा, वही ठीक है। तो काम हो गया अपना अलाइनमेंट का। हाँ भाई आइए एक बार। दोस्त क्या नाम भाई अपना? सुमित नाम भाई। सुमित किच्ची की दुकान है भाई अपनी? जज्जर भाई। जज्जर में किच्ची का केड़ा बता आगे दुकान है, 2 किले आगे चल गए भाई। BMW नाम तो दुकान है भाई। आज जियो भाई किसी ने करवाना हो तो क्या अलाइनमेंट का या व्हील बैलेंसिंग का क्या काम करवाना हो तो भाई दो आज जियो, मैंने भी काम करवाया है, सही काम करा भाई छोरा, एक नंबर का। और अपने नाम पे गोविंद के नाम पे जो आओगा भाई डिस्काउंट देगा, उस भाई ने जरूर देगा भाई। हाँ भाई कोई दिक्कत वाली बात चलो ना ठीक है भाई, चल रहा है। हाँ, ओके भाई, गाड़ी धवा ली हूँ, एक बार सर्विस स्टेशन पर आ गया। ये पूरी धवाने का तो टाइम कौन है, बाकी नहीं बार तो पानी मरवा लूँगा, फिर लेट हो जाऊँगा ना। तो बाहर तो ही ठीक है, बाहर तो घनी गंदी हो रही है, वे चौड़े टायर थे ना उसकी वजह था।
ठीक है, बाकी अंदर तो कोई दिक्कत ना, ओके है। दवा लियो है एक बार बार गाड़ी दवा कर ने मैं आ गया था सही दौरे सीरिया। भाई नाम ते खुशखबरी सुना दिया है, 10 तारीख का ही का ब्याह आ गया, 10 दिसंबर का। ये एक बार आगे थे तू जाना है, ये बोले चल चाप खा कहाँ गए, मगर चलते भाई हटा दो इससे भी। हाँ भाई, हाँ केड़ा बढ़िया सुनो। ब्याह आ गया फिर 10 का है। हाँ भाई 10 का ब्याह आ गया। राजी है ओ कत्ती राजी ठाठ बाट एक नंबर के स्वाद आ रहे हैं पूरे। मतलब साल भर भी ना होया होगा अपने ब्याह का, मतलब बिच्छा साल भर भी ना हुआ है ना? हाँ, अप्रैल में 23 मेरा 24 का था। हाँ अप्रैल का। 10 का मेरा हो गया। सही है। हाँ ये देखो एक और रहा तीसरा। भाभी का क्या ज्ञान? भाभी बढ़िया है भाई, कत्ती बना ले वो लोग। मेरे तरह भेज दे, लिंक भेज दिया मेरे तरह दोनों से। मेरे कद गिरेगा ही ना, कल गिरेगा। और ठीक से भाई फॉलो कर लो, लाइक कर दो। और तक क्या करूँ मैं? पूनम भाभी दर जगह के लिंक हाँ करो, भेजो ना भाई। के इतनी भेजो ना रखा। देख लियो ना कई वीडियो थारी होया कर बात। अच्छा हाँ सारी मेरी ये रखा ऊपर ऊपर तक क्या है कि वो है कसम सच है क्या है। देख हर्षी का सुना मैंने, भेजा भी था मगा नू यो है, बोली अच्छा है ठीक से बताओ थी, बोली ठीक है बढ़िया है मगा। हाँ चल सही है। क्या बनवाया है? मैं चाप का ऑर्डर करके आया हूँ साहब। मन है तुम भी पसंद कौन है? कोई ना मन ना पसंद है। खावांगे दोनों, खा लिए तू भी ट्राई करिए, एक नंबर की चाप बना भाई। बोला है बनाना, आओ भाई बेशक खा के जाओ, विजिट करो। दुजाना है यो मराना चौक है, मराना है ना, मराना ना पाछा। हाँ मराना चौक पर भाई एक नंबर की चाप बनाओ दोस्तों, ठीक है। और बस ठीक इतने है, कहना बस। चाहूँगा भाई, चैनल ना फॉलो करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, ठीक है। इधर मैसेज आने लग रही है भाई ब्याह में आइयो, जो सब लोग देखे हैं सारे ताइयो थोड़े बहुत आइयो, या बीच में तो काट दिया या ठीक है या गलत हो गई। ठीक है। हाँ बस यो है भाई, बाकी मिलते हैं ब्याह पर। अच्छा है ब्याह में, ब्याह का लोग आओगा चैनल पर जरूर देखियो भाई, प्यार दियो भाई बहुत सारा। बारात का ठीक है। था होगा नहीं भाई? ना बारात का उन दौरे ले लिए, फिर किन दौर? कैमरामैन दौरे कटवा के ले लिए। ना कैमरामैन का स्वाद ना आया करे। अरे वो रिसेप्शन तो पहला थोड़ा घेर दिए। चल सही है। वो और आगे भाई फेरे हुए हैं, ये हुआ वो है, वो स्टेरी मैं लगा दूंगा ना, वो तो हम आप ला देंगे। हाँ, ठीक है। चल तो सही भाई है। ठीक से भाई मिलते हैं ब्याह पर। अच्छा है।